ये है लंकेश्वर महादेव झील, जो विकासखंड गंगोलीहाट की ग्राम पंचायत झलतोला में बनी है। वर्ष 2019 में यह झील बनी थी। तब से 1-2 साल तो ये पूरी भरी थी, ओवरफ्लो हुई थी बरसात के दिनों में कुछ दिन, किंतु 2-3 साल से जो है इतनी बारिश हो नहीं रही थी बरसात के दिनों में कि ये झील ओवरफ्लो हो सके। इस बार जो 2 दिन से लगातार भारी बारिश हो रही है, इसी कारण आज ये झील पूरी तरह से भर चुकी है, ओवरफ्लो चल रही है। बारिश का पानी रोककर एक कृत्रिम झील बनाई गई है, जिससे यहाँ के आसपास क्षेत्र के सभी जल स्रोत रिचार्ज होते हैं। प्राकृतिक जो जल स्रोत धीरे धीरे सूख रहे थे, उनको रिचार्ज करने का ये बहुत अच्छा तरीका है। इस तरह के कृत्रिम झील बना करके बरसाती पानी को रोक करके अन्य जगह भी इस तरह की झीलें बनाई जाएं, तो जो पहाड़ों में पानी की जो दिक्कत होती है, बहुत हद तक ये पानी की समस्या को हल करने में मदद कर सकते हैं।